Bismillahirrahmanirrahim. So welcome to this lecture number 5. We have so far done 4 lectures in 4 weeks, and we have covered free vibration of damped and undamped structures. And we have initial 2 lectures we have covered in very detail the undamped free vibration, and then we solved some, I think, about 10 to the free numerical problem related to that undamped free vibration. And then in the last lecture, I think we covered the damped free vibration. We derived the differential equation, we solved that particular differential equation, and in today's lecture, inshallah, we will be solving the example numerical problem, some solved numerical example, and some unsolved problems from both the Chopra book and the Anil K. Chopra book and the Mario Pass book. So I hope that things are improving day by day, lecture by lecture, and you are spending time, you are just trying to understand all those things, you are listening, you are watching my lectures, and you are reading books. The last lecture was really good. I'm really very happy that you people ask so many interesting questions, so many relevant questions related to the topics. That's what I really expect from you people. That's what I really need from you people. I really believe that the whatever amount of hard work that I am doing in all preparing all those lectures, in recording all those lectures, in delivering all those lectures, the same response I'm expecting, and even improved and better response I'm expecting from you people. And the way you people ask questions in the last lecture, that was really very encouraging. I really appreciate all of you for asking good question, and I really expect that in coming lectures, because the things would get interesting with each lectures, because from the next lecture, inshallah, we will be covering the forced vibration, harmonic vibration, then we would be covering some periodic vibration, non-periodic vibration. So things are getting interesting, and things would get interesting for you people as well. So as far as the test is concerned, as you people have requested that I should delay the test by 1 week, so that's I agree with all of you. If you are willing to delay the test by 1 week, so let's delay it by 1 week. So next inshallah lecture, there won't be any test, and inshallah I would be covering some harmonic vibration, forced vibration of undamped structure, inshallah. So let's start our today's lecture. This is all about some numerical problem related to the damped free vibration. So this is the problem number 2.1 from the Anil K. Chopra book, and the problem statement reads that the heavy table is supported by flat steel legs. So this is a heavy table and being supported by flat steel leg, and its natural period of lateral vibration is 0.5 second, right? So its natural period in lateral vibration is 0.5 second when there is no external weight being applied on this particular table. So the natural period of vibration is 0.5 second, and when a 50 pound plate is clamped to its surface, another 50 pound plate, a heavy plate, is being clamped on the surface of this particular table, in that case, this natural period in lateral vibration is lengthened to 0.75 second. So you बता क्या रहा है कि जब टेबल पे कोई वेट नहीं है तो उसका 0.5 सेकंड है, और जैसे ही आप वेट को ऐड कर रहे हैं और 50 पाउंड्स का वेट ऐड कर रहे हैं तो उसका नेचुरल पीरियड वाइब्रेशन 0.75 सेकंड लेंथन हो रहा है। तो इससे मतलब क्या हो रहा है कि जब आप मास या वेट को ऐड करते हैं तो उससे नेचुरल पीरियड वाइब्रेशन बढ़ेगा और नेचुरल फ्रीक्वेंसी उससे घटेगी, बिकॉज नेचुरल फ्रीक्वेंसी एंड नेचुरल जो टाइम पीरियड है दे आर एक दूसरे के इनवर्स हैं, रिवर्स हैं, ठीक है। सो व्हाट आर द वेट, हमें क्या फाइंड करना है, वी हैव टू फाइंड आउट द वेट एंड लेटरल स्टिफनेस ऑफ द टेबल। जो टेबल स्टिफनेस प्रोवाइड कर रही है, वी हैव टू फाइंड आउट दैट, एंड देन वी ऑल्सो हैव टू फाइंड द वेट ऑफ दैट पर्टिकुलर टेबल, बिकॉज इनिशियली व्हेन जस्ट उसका 0.5 सेकंड था टाइम पीरियड, तो उस टाइम जो उसका वेट था वो क्या था, बाद में आपने उस पर 50 पाउंड और ऐड किया, ठीक है। तो विदाउट एडिंग वेट, जो उसका अपना वेट था टेबल का, वो हमने फाइंड आउट करना है। तो बड़ा आसान सा सवाल है। तो अब देखिए, जो भी क्वेश्चन आपने आपको जैसे एग्जाम में भी आए, या आपको इवन आपकी डेली लाइफ में भी अगर कोई प्रॉब्लम नजर आते हैं, तो उसका आप मेथोडोलॉजी ये रखें कि आप देखें कि उसके अंदर कंसेप्ट क्या है, उसके अंदर टेक्निक क्या है। तो उसमें देखें, टेक्निक इसमें ये आपको नजर आ रही है कि आपको दो टाइम पीरियड दिए गए हैं,
तो टाइम फौरी तौर पर आपको टाइम पीरियड की जो रिलेशनशिप है, जो फार्मूला है, वो आपको जहन में लानी है या वो आपको सर्च करना है, क्योंकि मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि ओपन बुक एग्जामिनेशन है, तो आपने फौरन वो फार्मूला सर्च करना है और उस फार्मूले के अंदर वैल्यूज पुट इन करनी है, और वो फिर आपको एक वे फॉरवर्ड देगा कि किस तरीके से आपने इस चीज़ को आप आगे की तरफ लेकर चल सकते हैं। ठीक है ना, ठीक है। इसका सोल्यूशन हमने कैसे किया है, ये देखिए, जब नेचुरल पीरियड था उसका, वो उसका फार्मूला जो हमने पहले डिराइव कर चुके हैं, मेरे ख्याल में लेक्चर नंबर 3 में किया था, मुझे ज़ाहिर है अब लेक्चर आगे चलते चले जा रहे हैं तो मुझे एक्जैक्ट याद नहीं रहता। तो नेचुरल पीरियड जो था वो हमने फार्मूला डिराइव कर चुके हैं, वो 2 पाई इंटू अंडर रूट एम अपॉन के है। ठीक है, और ये उसने बता दिया कि ये 0.5 सेकेंड है, क्योंकि 0.5 सेकेंड का हमें इन्फॉर्मेशन गिवन थी। हमने जस्ट पुट इन ये किया कि हमने उसको फार्मूले के इक्वेट कर दिया है। ठीक है, अब इसी तरीके से ये 0.5 सेकेंड केस ए के अंदर था, और केस बी के अंदर ये क्या है कि 0.75 सेकंड था। अब इसके अंदर आप एडिशनल अगर सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर देख रहे हैं तो एम के साथ हमने 50 अपॉन जी कर दिया, क्योंकि 50 पाउंड था तो उसको हमने मास बनाने के लिए जी से डिवाइड किया। तो ये दो चीज़ें हमारे पास आ गई ए और बी के फॉर्म में। अब ये ए और बी से आपको सारा के सारा मामला इससे मिल जाए, क्योंकि यहाँ से ये अगर ये वाला जो एम है जो कि 0.5 सेकंड के साथ है, इसका मतलब ये कि ये वो एम है जो टेबल का अपना वेट है। ठीक है, और यहां अगर आप m प्लस 50 अपॉन g देख रहे हैं तो ये वेट ऑफ द टेबल या मास ऑफ द टेबल प्लस मास ऑफ द वो जो उसके ऊपर आपने एडिशनल वेट 50 पाउंड्स का क्लेम किया था टेबल के ऊपर, ये उसके साथ था। ठीक है, तो इससे हमें हमारा जो सवाल है वो हल होता हुआ आपको नजर आ जाएगा। तो अगर इसमें आप रेशो ले लें एक टी एन डैश को और टी एन को का रेशो ले लें और उसको स्क्वेयर कर दें दोनों साइड को, तो आपका सवाल इससे हल हो जाएगा। ये देख लीजिए, ये हमने दोनों को कर दिया है, 2 पाई से कैंसिल आउट हो जाता है। ठीक है, और क्योंकि जब स्क्वेयर लेंगे तो वो अंडर रूट को स्क्वेयर कैंसिल खत्म कर देता है। तो आई होप कि ये समझ में आ रहा है, तो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हम इसको देखिए आपको मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ कि कैसे ये हो रहा है। ठीक है, इक्वेशन बी और इक्वेशन ए को हम लेकर के चल रहे हैं, तो यहाँ इस जगह के ऊपर मैं आपको कर देता हूँ। तो इक्वेशन ए में है टी एन डैश डिवाइडेड बाय टी एन। ठीक है, इसका हमने रेशो लेना है, तो इसका रेशो का मतलब ये हो जाएगा 2 पाई, ठीक है, इन टू अंडर रूट एम प्लस 50 अपॉन जी डिवाइडेड बाई के, और ये होल को आप डिवाइड कर देंगे 2 पाई एम अपॉन के। अब ये 2 पाई इस 2 पाई से कैंसिल हो जाएगा, और जब आप इसका स्केयर करेंगे तो दोनों साइड का आप स्केयर ले लीजिए, ये डैश के फॉर्म में आ गया, ये टी एन आ गया, इसका आपने स्केयर ले लिया, तो ये स्केयर आपके पास तो आ जाएगा यहाँ एम प्लस 50 अपॉन जी, और यहाँ से डिवाइड बाय आ जाएगा, और के के साथ भी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो दिस इज हाउ, ये बड़े आसान से था, इसलिए फिर मैंने आपको समझा दिया कि शायद आपको उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो। अच्छा जी, अब जब स्केयर कर लेंगे तो उसको फर्दर डिवाइड कर देंगे, क्योंकि ये दोनों जो साइड थी वो 0.75 था, ये 0.5 था, तो ये का इसका जो चीज़ आई वो 2.25 आ गई। ठीक है, तो आपने अब एम जी निकालनी है, एम जी जो है वो 0.8 इंटू 50 के जरिए से 40 पाउंड 40 पाउंड आपका जवाब हो जाएगा। जब इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर लेते हैं तो आपके पास ही सारी क्वेश्चन हल हो जाता है। अब पुटिंग द वैल्यू ऑफ एम, अगर इस एम की वैल्यू को आप इक्वेशन ए में कर देते हैं तो आपको, क्योंकि स्टिफनेस भी चाहिए थी, तो जो 0.5 सेकंड वाला फार्मूला था उसके अंदर अगर आप पुट इन करेंगे तो आपको वैल्यू ऑफ के भी मिल जाएगी। तो वैल्यू ऑफ के को जब हम उसके अंदर पुट कर रहे हैं ये इसके अंदर, तो यहाँ से के आपको, क्योंकि सिंपल कैलकुलेशन है इसमें, मेरा नहीं ख्याल है कि इसको मैं बाई हैंड सॉल्व कर दूँ, तो आपकी अगर चीज़ समझ में आ रही है तो आपने खुद कागज कलम उठा ले और खुद इसकी कैलकुलेशन को आप कर ले कैलकुलेटर के साथ, तो मेरा ख्याल इसमें कोई मुश्किल नहीं हो जाए होगी। तो के की जो यहाँ वैल्यू आ रही है वो 16.35 पाउंड पर इंच आ गई। ठीक है, सो वी हैव फाउंड आउट द वेट ऑफ द टेबल विच कम्स आउट टू बी 40 पाउंड एंड देन द स्टिफनेस ऑफ द टेबल इन लिटरल डायमेंशन इज 16.35 पाउंड पर इंच आ गई। तो दिस वॉज प्रॉब्लम नंबर 2.1। मेरे ख्याल में काफी इंटरेस्टिंग सा सवाल था, इस वजह से मैंने इसको इंक्लूड किया। अब ये प्रॉब्लम 2.2 है, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, जहां अगर मैंने मेंशन नहीं किया हुआ तो दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम आर एग्जांपल हैज बीन टेकन फ्रॉम द अनिल के चोपड़ा बुक। सो इफ एनीथिंग फ्रॉम मारियो पास अगर है तो फिर मैं उसके साथ स्लैश डाल के पास का लिख देता हूँ और पेज नंबर भी याद कर देता हूँ।
ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग का सवाल था, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट है। इलेक्ट्रोमैग्नेट से मुराद ये कि अगर आप उसके अंदर करंट को थ्रू करेंगे तो वो फिर एज अ मैग्नेट काम करेगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट का जो अपना वेट है, ये जो मैग्नेट है इसका अपना वेट है यहाँ 400 पाउंड एंड सस्पेंडेड बाय स्प्रिंग, ये एक स्प्रिंग के साथ सस्पेंडेड है। ये मैं पॉइंटर ले लेता हूँ दोबारा, ठीक है। ये एक स्प्रिंग के साथ सस्पेंडेड है, इसकी स्टिफनेस 100 पाउंड्स पर इंच है, ठीक है, जो फिगर ए में इसने दिखाया हुआ है। तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है जिसका अपना वेट 400 पाउंड है और एक स्प्रिंग के साथ वो अटैच है और स्प्रिंग की जो स्टिफनेस है वो 100 पाउंड्स पर इंच है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, ये 200 पाउंड्स ऑफ आयरन स्क्रैप, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट है, जो आयरन अगर होगा तो वो उसको उठा के उठा लेगा, अपने साथ चिपका लेगा। तो ये जो स्क्रैप नीचे आपको नजर आ रहा है इस फॉर्म में, ये स्क्रैप का जो वजन है वो 200 पाउंड है, आयरन स्क्रैप, ठीक है। अब होगा ये कि जैसे अगर आप इस करंट को बंद करेंगे तो ये स्क्रैप निकल जाएगा, जैसे ही स्क्रैप निकलेगा तो उसके अंदर वाइब्रेशन आ जाएगी, ठीक है। तो ये एक फ्री वाइब्रेशन का केस है। तो वो कह रहा है कि डिटरमिन द इक्वेशन डिस्क्राइबिंग द मोशन व्हेन द इलेक्ट्रिक करंट इज टर्नड ऑफ। द मोमेंट यू टर्न ऑफ द इलेक्ट्रिक करंट, तो जो इक्वेशन उसकी मोमेंट बनेगी, मोशन आएगा, उसकी हमने डिफरेंशियल इक्वेशन लिखनी है अभी, और स्क्रैप इज ड्रॉप, ठीक है। तो फिगर सी में अगर आप देख रहे हैं, ये दिस फिगर सी है, ऊपर मैंने लिख पाया, ये दिस इज फिगर नंबर सी। तो इन दिस केस में आपने फिर क्या करना है, जब स्क्रैप गिरेगा और इसके अंदर फ्री वाइब्रेशन आएगी, तो इस फ्री वाइब्रेशन की वो हमें कह रहा है कि डिफरेंशियल इक्वेशन बना दो। तो बड़ा अच्छा आसान से सवाल है इसमें, इसके अंदर देखें चीज क्या है कि आपको इनिशियल कंडीशन को डिटरमिन करना है कि इनिशियल कंडीशन इसके अंदर क्या है। तो अब चलिए इसकी, ठीक है, अब के हमें उसने गिवन था कि 100 पाउंड्स पर इंच है, दिस इज द स्टिफनेस ऑफ द स्प्रिंग, ठीक है। मास जो है वो W अपॉन G होता है, जो उसका अपना मास था वो 400 था, G जो है वो पाउंड्स पर इंच में ये आ जाती है, 12 से कर दिया तो ये आपके पास इंचेस के अंदर आ जाएगी, तो दिस इज द मास आ गया, ठीक है। तो ओमेगा एन जो है नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, दैट इज के अपॉन एम रूट, इसके अंदर जब आप पुट करते हैं तो नेचुरल जो फ्रीक्वेंसी आ रही है वो 9.82 रेडियंस पर सेकेंड आ रही है, ठीक है जी। तो ये वही सवाल था। अब जब ये इसके अंदर वाइब्रेशन अगर आ रही है तो आप देखेंगे कि ये वाइब्रेशन हार्मोनिक वाइब्रेशन यू इस तरीके से ऊपर नीचे चलता चला जाएगा। तो स्टैटिक डिफ्लेक्शन ड्यू टू वेट ऑफ आयरन स्क्रैप एट स्टार्ट ऑफ मोशन, ठीक है। तो जो जैसे ही स्क्रैप इसके साथ इलेक्ट्रोमैग्नेट आपने ऑन किया, उसने स्क्रैप को पकड़ा, तो स्क्रैप के पकड़ने की वजह से उसका वेट बढ़ेगा, तो उसके अंदर स्टैटिक डिफ्लेक्शन आ जाएगी। तो वो स्टैटिक डिफ्लेक्शन यू नॉट को कह रहा है, वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो वो कितना है, 200 पाउंड जो है वो वेट ऐड कर रहा था स्क्रैप का, 100 उसकी स्टिफनेस थी, तो 2 इंच की स्टैटिक डिफ्लेक्शन उसके अंदर आ जाएगी। सो इक्वेशन ऑफ मोशन है, अनडैम्प्ड सिस्टम की इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होती है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये हम आपको दोबारा लिख देते हैं। ये होती है इक्वेशन ऑफ द मोशन, ए कॉज ओमेगा टी प्लस बी साइन ओमेगा टी। तो यहां अब आपके पास आपने देखा है कि देखना है कि इनिशियल डिफ्लेक्शन क्या थी और इनिशियल वेलोसिटी क्या थी। क्योंकि ये स्क्रैप की वजह से स्टैटिक डिफ्लेक्शन आई हुई थी, स्टैटिक डिफ्लेक्शन की वजह से ये कि स्प्रिंग लटका हुआ था ना, जैसे ही आप उसको छोड़ेंगे तो वो उसका एडिशनल वेट तो चला गया, जब एडिशनल वेट जाएगा तो वेट कम हो जाएगा, तो स्प्रिंग दोबारा अपनी पोजीशन पे जाने की कोशिश करेगा, इसकी वजह से वाइब्रेशन आ रही है। तो वाइब्रेशन जो फ्री वाइब्रेशन में ये काज हो रही है वो किस वजह से काज हो रही है, वो इनिशियल डिस्प्लेसमेंट की वजह से काज हो रही है, और वो इनिशियल डिस्प्लेसमेंट 2 इंच की थी। ऐसा ही है कि अगर आपने किसी एक पर्टिकुलर चीज को पकड़ के 2 इंच खींच दिया, ठीक है, और फिर आपने स्लोप को कट किया है, तो वो फिर वाइब्रेट टू एंड फ्रो वाइब्रेट करने चले जाएगा, ये वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट में वाइब्रेट कर रहा है। तो ये जो फार्मूला था कि यू इज इक्वल टू ए कॉज ओमेगा टी प्लस बी साइन ओमेगा टी, इसके अंदर उसने वैल्यूज को डाल दिया है, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी जो है वो जीरो है, वेलोसिटी जीरो होगी तो पूरी टर्म आपके पास जीरो हो जाएगी, और इनिशियल डिस्प्लेसमेंट यू जो थी वो 2 थी, और फ्रीक्वेंसी जो थी वो 9.2 थी ओमेगा, एंड वो यहां से पुट इन कर दी। तो दिस इज द इक्वेशन ऑफ द मोशन इन दिस पर्टिकुलर केस, राइट। सो मूविंग एट प्रॉब्लम नंबर 2.3 है, ये भी काफी इंटरेस्टिंग से सवाल था, ठीक है। तो अभी तक आप इसमें देख रहे हैं कि डैम्पिंग नजर नहीं आ रही है, ठीक है, हमने डैम्पिंग को अभी तक इसमें कंसिडर नहीं किया, तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये अभी तक अनडैम्प की प्रॉब्लम्स हैं। तो ये समझ लीजिए कि थोड़ी सी और आपकी प्रैक्टिस हो रही है अनडैम्प की। ये भी एक बड़ा अच्छा सवाल है कि मास एम इज एट रेस्ट, ये जो मास एम है ये रेस्ट में है, ये रेस्ट में इस वजह से कि जो नीचे आपकी दो क्लैंप नजर आ रही है इसने इसको यूं पकड़ा हुआ है। जैसे ही आप इस क्लैंप को, जैसे वो फांसी का बंदा होता है ना, नीचे से आप उसको निकाल देंगे तो एकदम से वो झटका खा के नीचे जाएगा और ये वाइब्रेशन होना शुरू हो जाएगा। तो ये बिल्कुल इसी तरह समझ लें, एक तख्ता दार के ऊपर इसको रखा हुआ है, जैसे ही नीचे से इसका ये तख्ता को उठाया जाएगा तो इसके अंदर से वाइब्रेशन आना शुरू हो जाएगी। तो मास एम इज एट रेस्ट पार्शली सपोर्टेड बाय स्प्रिंग,
फॉर द टाइम बीइंग ये इस कंडीशन में स्प्रिंग से भी सपोर्टेड है एंड पार्शियली बाय दी स्टॉप्स, ये जो ये एक स्टॉप ये है एक स्टॉप ये दो स्टॉप के जरिए से ये आप समझ लें कि एक स्टॉप ये है, दिस इज वन स्टॉप एंड दिस इज स्टॉप नंबर टू, तो ये दो स्टॉप्स के जरिए से अपने हालत रेस्ट में है। ठीक है जी, अच्छा जी, इन द पोजिशन शोन द स्प्रिंग फोर्स इज एम जी अपॉन टू, जिसका मतलब ये कि इस पर्टिकुलर कंडीशन में एम जी डब्ल्यू इज इक्वल टू एम जी होता है कि हाफ ऑफ द वेट इज बीइंग सपोर्टेड बाय द स्प्रिंग और हाफ ऑफ द वेट इज बीइंग सपोर्टेड बाय दिस, ये जो स्टॉप्स लगे हुए थे ये था। एट टाइम टी इज इक्वल टू जीरो द स्टॉप्स आर रोटेटेड, आपने स्टॉप वॉच उठाई और जैसे ही आपने स्टार्ट की वो आपने स्टॉप्स को नीचे से खोल दिया। ठीक है, तो सडनली रिलीजिंग द मास, तो डिटरमिन द मोशन ऑफ द मास, अब ये जो मास मोशन कर रहा है वो कह रहा है कि इसकी मोशन को आप क्या करें, वो डिटरमिन कर ले, तो लेट्स डिटरमिन करते हैं, आसान सा अच्छा सा इंटरेस्टिंग सा सवाल है। ठीक है, अब इक्वेशन ऑफ मोशन, क्योंकि इसकी जो ट्रांसलेशन मोशन होगी u वो इस डायरेक्शन में होगी, स्टिफनेस ऑफ द स्प्रिंग इज k, वो आपको यहाँ नजर आ रहा है ये k। ठीक है, अब इक्वेशन ऑफ मोशन इसकी क्या होगी, ये देखिए ये इसकी फ्री बॉडी डायग्राम है, ये दीज आर दी इनर्शियल फोर्सेज, दिस इज द स्टिफनेस फोर्सेज एंड दिस इज द एम जी बाय टू, ये वो थी जो स्प्रिंग के अंदर पहले से ही स्प्रिंग अपने हाफ वेट की वजह से सस्पेंडेड हालत में था। ठीक है, तो ये सारी सिचुएशन के बाद आपके पास दिस इज द इनिशियल फोर्स, ये स्प्रिंग फोर्स, ये इसकी डिफ्लेक्शन कह लें एम जी पॉइंट टू, ये दोनों मिला के आपके पास स्प्रिंग फोर्स जा रही है इज इक्वल टू एम जी, जिसकी वजह से ये वेट नीचे जा रहा है। ठीक है, तो इसको जब आप सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो दिस इज द इक्वेशन ऑफ द मोशन, तो ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग सा अच्छा सा सवाल था। तो इसको अब सॉल्व करना है कि सॉल्यूशन ऑफ द अबव डिफरेंशियल इक्वेशन, इसका सॉल्यूशन ये है a cos ओमेगा t + b sin ओमेगा t + mg / 2k। ठीक है, ये जो स्टैटिक डिफ्लेक्शन, ये डिस्प्लेसमेंट है ना, तो ये डिस्प्लेसमेंट उसकी स्टैटिक डिस्प्लेसमेंट आ गई, mg / 2 तो उसका उसके अंदर वो था जो उसका मास आप कह लें, वेट कह लें, जिसकी वजह से सस्पेंडेड था, और k इज द स्टिफनेस ऑफ द स्प्रिंग, तो जो स्टैटिक डिफ्लेक्शन आएगी वो ये आएगी, और ये वो डिफ्लेक्शन आ रही है जो कि आपके हार्मोनिक मोशन की वजह से है। ठीक है, तो ये इनिशियल वेलोसिटीज की आ गई, जब टाइम जीरो था तो इनिशियल डिस्प्लेसमेंट जीरो थी, इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी। ठीक है, सो दस ए जो है दिस इज द इनिशियल डिस्प्लेसमेंट एंड बी इज इक्वल टू जीरो, डिस्प्लेसमेंट वही थी जो कि उसके हाफ वेट की वजह से वो अपनी उसमें से निकला हुआ था, अगर ये अपना टोटल सारा के सारा उसका वेट को स्टॉप ने रोका हुआ होता तो फिर इसके अंदर ना कोई स्टैटिक इनिशियल डिफ्लेक्शन थी ना ही इनिशियल उसके अंदर मास था, और फिर ये जो टर्म होती अगर ये वाली टर्म फिर इसके अंदर नहीं आती, समझ रही बात, अगर सारा के सारा जिस अभी इस पोजीशन में ये था कि स्प्रिंग थोड़ा सा डिफ्लेक्टेड शेप में था, हाफ ऑफ द जो वेट ऑफ द ये था वेट था इसका आधा वेट स्प्रिंग इसको नीचे लेकर आ गया था, वेट की वजह से स्प्रिंग में स्ट्रेचिंग आई हुई थी पहले और फिर वो स्टॉप ने इसको रोका हुआ था, तो अगर आप स्टॉप्स को थोड़ा ऊपर लगाते हैं कि सारा के सारा वेट उसको स्टॉप्स नहीं रोका हुआ होता तो फिर इनिशियल डिफ्लेक्शन भी इसके अंदर कोई नहीं होती और फिर वो ये जो टर्म थी एम जी अपॉन टू के ये भी इसके अंदर जीरो होती। ठीक है, सो पुटिंग द वैल्यूज ऑफ ए एंड बी इसके अंदर आप पुट करते हैं तो दिस इज द इक्वेशन आ गई आपके पास ऑफ मोशन। ठीक है, मजीद सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखते हैं तो आप इसको एम जी अपॉन टू के कॉमन आ सकता है तो वन माइनस कॉज ओमेगा एन टी के फॉर्म में आप इसको लिख सकते हैं, तो दिस इज द डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ द मोशन। सो नाउ इसके बीच के जितने भी प्रॉब्लम थे वो मैंने स्किप किए हैं, आप देख लीजिए खुद भी कुछ, आपने खुद भी कुछ करना है प्रैक्टिस। सो दिस इज द प्रॉब्लम 2.11, 2/11 प्रॉब्लम है और स्टेटमेंट है इसके अंदर कि फॉर अ सिस्टम विद डैम्पिंग रेशियो जीटा, कोई सिस्टम है जिसका डैम्पिंग रेशियो जीटा है, डिटरमिन कह रहा है, फाइंड आउट करने को कह रहा है द नंबर ऑफ फ्री साइकिल्स रिक्वायर्ड टू रिड्यूस द डिस्प्लेसमेंट एम्पलीट्यूड टू 10% ऑफ द इनिशियल एम्पलीट्यूड। ठीक है, कोई भी उसकी वाइब्रेशन ये डैम्पिंग रेशियो है तो वो आपसे कह रहा है कि नंबर ऑफ फ्री वाइब्रेशन साइकिल्स, नंबर ऑफ साइकिल्स आपने कैलकुलेट करना है, कितने नंबर ऑफ साइकिल किस चीज के लिए, कि जो इनिशियल एम्पलीट्यूड आया था उसका 10% हो गया, मतलब अगर इनिशियल एम्पलीट्यूड 1 inches था तो जब वो 0.9 इंचेस तक एम्पलीट्यूड आया तो कितने उसको साइकिल लगे होंगे कि वो 0.9 इंचेस तक पहुंचा होगा, तो ये आपने फाइंड करना है। इनिशियल वेलोसिटी वो कह रहा है कि तो ये भी बड़ा अच्छा सा सवाल था, ये अगर आप 1/j है तो 10% डिक्रीज के लिए आपने करना है, इनिशियल आपके पास अगर आप उसको 1 अज्यूम कर रहे हैं तो 10% उसका रिड्यूस हो जाएगा 0.1, और ये जो फार्मूला है ये 2π zeta, ये ऑलरेडी नॉन है। ठीक है, 1/0.1 को जब आप लेते हैं
तो वो आ जाता है 10, 1 अपॉन 0.1 को अगर आप लेंगे तो वो 10 आ जाएगा, और यहां से 2 पाई जीटा इसके नीचे आ गया, ठीक है। तो जे 10 जो है वो 0.366, ln 10 को नेचुरल लॉग जब 10 का आप लेंगे तो वो 0.366 होगा, ठीक है। डिवाइड करेंगे 2 पाई से तो वो दैट वुड बी इक्वल टू 3.66, एंड दिस इज द सेम जीटा, ये जीटा आपको भी फाइंड, ठीक है, यही जीटा आपको करना था। सो नेक्स्ट इज प्रॉब्लम 2.12 के व्हाट इज द रेशियो ऑफ द सक्सेसिव एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन इफ द विस्कस डैम्पिंग रेशियो इज नॉन टू बी। तीन केसेस में कह रहा है कि 0.01 के लिए डैम्पिंग रेशियो है, 0.05 अगर है और 0.25 है, तो रेशियो ऑफ सक्सेसिव एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन, दो सक्सेसिव एम्पलीट्यूड का जो रेशियो है वो आपने फाइंड करना है। अगर डैम्पिंग पहली केस में 0.01 है, दूसरे केस में 0.05 है, और तीसरे केस में अगर वो डैम्पिंग 0.25 है, ठीक है। तो ये इसका फार्मूला है, दो सक्सेसिव पीक्स जो हैं, ये सक्सेसिव पीक्स हैं। यहाँ जो लास्ट प्रॉब्लम था उसमें सक्सेसिव पीक्स नहीं थे, वो वहां ये पूछ रहा था कि नंबर ऑफ साइकिल्स बता दो कि आपकी जो वो एम्पलीट्यूड है वो इनिशियल एम्पलीट्यूड से 10% रिड्यूस हो गया हो। तो अगर आपने वहां देखा हो तो हमने 0.366 बाय डिवाइडेड बाय जीटा कहते थे, क्योंकि उसने हमें वो नहीं दिया हुआ था ये डैम्पिंग रेशियो। अगर डैम्पिंग रेशियो दे देता तो फिर आप उनको तकसीम करके आप बता सकते थे कि 10% डिक्रीज के लिए आपको इतने नंबर ऑफ साइकिल चाहिए थे। यहां ये कह रहा है कि दो सक्सेसिव एम्पलीट्यूड हैं, ठीक है, एक साइकिल के बाद जो नेक्स्ट इमीडिएट साइकिल है उसका जो एम्पलीट्यूड है उनका रेशियो ले रहा है, और वो रेशो जो है इसको फार्मूला हमारे पास ये है। तो पहले केस में अगर आप देख रहे हैं तो 0.01 कहा था उसने, ठीक है, तो 0.01 आप पुट करते हैं जीटा की वैल्यू इस सारे के अंदर, जीटा की वैल्यू पुट करते हैं, दैट विल टर्न आउट टू बी 1.065, राइट। बी केस ले लेते हैं, बी केस में 0.05 था, इसमें आप जीटा की वैल्यू 0.05 पुट करते हैं तो दैट वुड बी 1.37, फिर ठीक है डैम्पिंग रेशियो आ जाता है। और अगर आप जो है वो जीटा की वैल्यू 0.25 लेते हैं, बिकॉज दिस जीटा इज द रेशियो, तो ये और दिस इज दी ये रेशियो है टू ये सक्सेसिव एम्पलीट्यूड का रेशियो है, ठीक है, तो ये 5.06 आ गया, ठीक है। ये चीज समझ लेना कि ये जो है दिस टू दिस इज द रेशियो ऑफ वन एम्पलीट्यूड एंड दिस यू आई प्लस वन इज द नेक्स्ट एम्पलीट्यूड, तो ये दो एम्पलीट्यूड का रेशियो बता रहा है कि 1.05 है। अगर आपके पास डैम्पिंग रेशियो 0.05 है तो फिर इनका जो रेशियो आएगा 1.37 आएगा, और अगर आपके पास 0.25 है तो अगर आप देख रहे हैं कि 0.25 काफ़ी ज़्यादा डैम्पिंग रेशियो है ना, तो ये जो इसका रेशियो आया है इसका मतलब बहुत ज़्यादा डिक्रीज हुआ है इन दोनों के दरमियान में। और अगर आप फर्स्ट केस में देख रहे हैं तो बहुत कम है, और जो रेशियो आया है इनका बहुत मिनिमल रेशियो है, 1.065 है, ठीक है। तो ये बात सब कंसेप्चुअली समझ में आ रही है ना कि जैसे जैसे आप डैम्पिंग को बढ़ाते जाएंगे तो जो दो रेशियो के दो एम्पलीट्यूड आएंगे सक्सेसिव उनका जो रेशियो आएगा वो फिर बढ़ते चले जाएंगे। अगर आपके पास डैम्पिंग कम होगी तो साइकिल बहुत करीब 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 होंगे, तो एक अगर वन है तो दूसरा जो है वो 0.9999 होगा, तीसरा जो होगा 0.98 होगा, चौथा जो एम्पलीट्यूड होगा 0.97 होगा। तो इस वजह से उसके रेशियो अगर उसकी डैम्पिंग कम है, और जैसे जैसे आप डैम्पिंग बढ़ाएंगे तो एक साइकिल के बाद जो दूसरा साइकिल आएगा तो एकदम से उसकी वाइब्रेशन डिक्रीज होना शुरू हो जाएगी। दिस इज एग्जाम्पल 2.6 फ्रॉम द चोपड़ा। A free vibration test is conducted on an empty elevated water tank. ये elevated water tank है और empty है, उसके अंदर मतलब पानी नहीं भरा हुआ है, ठीक है, as shown in the figure. तो इसके अंदर से वो कह रहा है कि a cable attached to the tank applies a lateral horizontal force of 16.4 kips. इसके साथ केबल लगा के 16.4 kips की इसने फोर्स लगाई and pulls the tank horizontally by 2 inches. 2 inches टैंक को उसने पुल किया, ठीक है। द केबल इज सडनली कट, टेबल को उसने कट किया एंड द रिजल्टिंग फ्री वाइब्रेशन इज रिकॉर्डेड। फ्री वाइब्रेशन जो उसके नतीजे में हुई वो उसने रिकॉर्ड किया, ठीक है। वो रिकॉर्डिंग क्या थी, वो जो चीजें उसने डाटा रिकॉर्ड किया था वो भी आगे बता रहा है कि एट द एंड ऑफ 4 complete cycles, 4 complete cycles जो हुए द टाइम इज 2 seconds, मतलब ये कि 4 cycles में उसको टाइम 2 seconds लगा, तो इसका मतलब एक साइकिल में कितना लगेगा, 0.5 seconds लगेगा, एंड दी एम्पलीट्यूड इज 1 inches, ठीक है। तो 4 cycles के बाद एम्पलीट्यूड इनिशियली आपने देखा ना 2 inches से स्टार्ट हुआ था, तो 4 cycles के बाद एम्पलीट्यूड 1 inches रह गया, ठीक है। फ्रॉम दीज डेटा कंप्यूट द फॉलोइंग, डैम्पिंग रेशियो कह रहा है बता दो, नेचुरल पीरियड ऑफ अनडैम्प्ड वाइब्रेशन कह रहा है कि बता दो,
स्टिफनेस बता दो, ये जो वाटर टैंक है इसकी स्टिफनेस कितनी है और इसका वेट कितना है, ठीक है। एंड ई भी पूछ रहा है कि डैम्पिंग कोफिशियंट भी बताएंगे क्या है, एंड एफ भी पूछ रहा है कि नंबर ऑफ साइकिल्स रिक्वायर्ड फॉर द डिस्प्लेसमेंट एम्पलीट्यूड टू डिक्रीज 0.2 इंचेस। अगर चार साइकिल में वो 2 इंचिस से 1 इंचिस तक एम्पलीट्यूड आया है तो वो कह रहा है कि 0.2 इंचिस तक एम्पलीट्यूड आने में उसको कितने नंबर ऑफ साइकिल्स लगेंगे। तो काफ़ी चार पांच चीज़ें हैं इसमें जो कि उसने फाइंड आउट करने को कही हैं, तो काफ़ी अच्छा सवाल है, इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग। तो सबसे पहला काम वो ये कर रहा है कि सब्स्टिट्यूटिंग इनिशियल डिस्प्लेसमेंट 2 इंचिस, नंबर ऑफ साइकिल जे 4, ठीक है, और जो आई प्लस जे हुआ है चार साइकिल के अंदर जो डिस्प्लेसमेंट रिड्यूस हुआ है वो 1 इंचिस पे चला गया है। तो डैम्पिंग रेशियो जो है वो इज इक्वल टू 1/2πJ नेचुरल लॉगरिथम ऑफ यू आई डिवाइड बाई यू आई प्लस जे। इस फार्मूले के अंदर जो कि हमने लास्ट लेक्चर में इस फार्मूले को डिराइव कर लिया है, इस फार्मूले के अंदर आप डालते हैं तो आपका जो डैम्पिंग रेशियो आ रहा है वो 2.76% आ रहा है, ठीक है। तो ये पहले चीज तो आपने फाइंड आउट कर दी। अब नेचुरल जो डैम्प पीरियड ऑफ वाइब्रेशन था वो तो मैंने आपको बड़ा आसान सा था क्योंकि चार साइकिल में उसको 2 इंचिस से 1 इंचिस में गया था, तो 0.5 सेकेंड जो है वो उसको एक साइकिल कंप्लीट करने में चाहिए। और चूंकि इसकी वो बहुत कम है, हमने बताया था कि मोस्टली जो स्ट्रक्चर होते हैं वो 20% के रेंज में होते हैं और उसमें नेचुरल फ्रिक्वेंसी हो या नेचुरल टाइम पीरियड हो तो वो डैम्प टाइम पीरियड के ही इक्वलेंट होता है। तो यहाँ हम ये कह रहे हैं कि टी एन विच इज वेरी नियरली इक्वल टू टी डी इज इक्वल टू 0.5 सेकेंड, ठीक है। तो स्टिफनेस जो है वो 16.4 डिवाइडेड बाई क्यू 8.2 किप्स आ गई, क्योंकि 16.4 का आपने इस पे वेट लगाया था, उससे 2 इंच की डिस्प्लेसमेंट हुई थी, उससे भी मिल गई ना। 16.4 किप्स का आपने फोर्स लगाया था और 16.4 किप्स के फोर्स लगाने से आपको जो डिस्प्लेसमेंट मिली थी वो 2 इंच की मिली थी। तो स्टिफनेस कितनी हुई 8.2 किप्स। तो स्टिफनेस क्या होती है, अमाउंट ऑफ फोर्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस यूनिट डिफॉर्मेशन। ये तो आपने बहुत पुराना हमारा इंजीनियरिंग में हमने पढ़ा ना, स्टिफनेस क्या है, स्टिफनेस इट इज द अमाउंट ऑफ फोर्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस यूनिट डिफॉर्मेशन। इसका मतलब ये कि इसको 8.2 किप्स फोर्स रिक्वायर्ड है टू प्रोड्यूस 1 इंच ऑफ डिफॉर्मेशन, ठीक है। तो ओमेगा एन इज इक्वल टू 2π/Tn, तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज 12.57 रेडियन पर सेकेंड। फ्रॉम दिस आप इसको नेचुरल फ्रीक्वेंसी के जरिए से आप मास भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो वो मास 0.0519 क्यूब सेकंड स्क्वायर पर इंच आ गया, और जो वेट था ये दिस नॉट ओमेगा दिस इज वेट, इनफैक्ट जो वेट आया था 386 से आप जब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 20.03 किप्स वेट था इस तमाम स्ट्रक्चर का, जो जिस वजह से आपको 8.2 किप्स लगाना। अगर वेट नहीं होता तो आपको फोर्स नहीं लगानी पड़ती ना, मतलब ये कि आपको फोर्स क्यों लगानी पड़ी, उसका वेट था, उसकी स्टिफनेस थी, ठीक है। तो सी निकाल लेते हैं डैम्पिंग की, जो है वो डैम्पिंग कोफिशियंट जो है, ठीक है। तो जो इसका फार्मूला भी आपको पता है कि हमने डिराइव कर चुके हैं, बड़ा आसान सा फार्मूला है, बुक्स आपके पास ओपन है। तो इससे आपके पास जो सी निकल रहा है दैट इज 0.0360। एंड लास्टली आपसे एफ पूछ रहा है नंबर ऑफ साइकिल्स आपको जो चाहिए थे, तो आपको 13 साइकिल्स चाहिए होंगे टू रिड्यूस द एम्पलीट्यूड टू 0.2 इंचिस तक था, हाँ 2 इंचिस से, ये देखें ना 0.2 इंचिस तक कह रहा है कि आप मुझे आप चाहिए। तो ये फार्मूला भी ये वही फार्मूला जो हमने ये ऊपर लिखा हुआ है, इसी फार्मूले का इस्तेमाल हमने यहाँ कर लिया है, ठीक है जी। तो ये आपके पास 13 सेकंड्स के बाद ये आपका 0.2 इंचिस तक का इसका आप लिख आ जाएगा। तो ये प्रॉब्लम मेरे ख्याल में चूंकि एफ तक हमने कर लिया है तो ये प्रॉब्लम यहीं पर खत्म होना चाहिए। नाउ दिस इज एग्जाम्पल 2.7, वही जो 2.6 वाले था उसी का उसने एक्सटेंशन किया है कि आप इसमें कह रहा है कि द वेट ऑफ वाटर रिक्वायर्ड टू फिल द टैंक ऑफ एग्जाम्पल 2.6 इज 80 किप्स। 80 किप्स वाटर डालने के बाद जो है वो टैंक फिल हो जाता है। तो डिटरमिन द नेचुरल वाइब्रेशन पीरियड, अब टैंक जब फिल होगा तो नेचुरल वाइब्रेशन पीरियड इसका क्या हो जाएगा, लेंथन हो जाएगा, एंड डैम्पिंग रेशियो ऑफ द स्ट्रक्चर विद द टैंक फुल। जिस तरह का सवाल हमने पहले भी ये किया था जहाँ हमने टेबल का वेट निकाला था और उसमें फिर हमने वेट क्लैम कर, ठीक है। तो दिस वाज द इनिशियल वेट जब एम्प्टी था 20.03, 80 आपने इसके अंदर ऐड कर दिया किप्स, तो ये आपको 100.03 किप्स आ गया। तो मास जो है वो अगर आप निकालेंगे वेट के जरिए से तो दिस इज द मास। तो टी एन जो है 2π/2π√m/k है, इसके जरिए से जो टी एन आया है वो 1.12 सेकेंड आ गया। तो अब आप उसे कंपेयर कर सकते हैं कि वहाँ जो इनिशियल था वो जब एम्प्टी था तब आपके पास नेचुरल टाइम पीरियड क्या था,
और जब आपने इसको ये कर दिया तो आपका टाइम पीरियड यकीन लेंथन हो गया होगा, ठीक है। और ये जीटा जो है, ये डैम्पिंग रेशियो जो है, सी इज द डैम्पिंग कोफिशियंट एंड जीटा इज द डैम्पिंग रेशियो, ठीक है। तो सी अपॉन टू के एम है, तो ये जो इसका रेशियो आया है वो आ गया आपके पास 1.23%, क्योंकि सी आप पहले आप निकाल चुके हैं लास्ट प्रॉब्लम में, ठीक है।